क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ? बोलो। कुछ नहीं कर रहा मैं। किया पिछले कुछ दिनों में एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है किया बैठ जाओ। हम हार जीत सक्सेस फेलियर में किया इतना उलझ गए हैं कि जिंदगी जीना भूल गए। जिंदगी में अगर कुछ सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है तो वो है खुद जिंदगी। नहाया? पानी पिया? पानी पियो। मत पूछिए डिपार्टमेंट क्या था, पानी पियो। ऑल इंडिया रैंक क्या थी। मैं खुश था कि मैं कॉलेज जा रहा था, नए दोस्त बनाने, अपनी जिंदगी जीने।